अपने पूरे जीवन में कभी ना कभी हम पूरी शिद्दत से ऐसा चाहते हैं कि एक खुला आसमान आँखों के सामने हो और हम पंछियों की तरह बिना पंख हिलाए बस बहते चले जाएं। हम कभी ना कभी कभी होने के एहसास को छू कर आते हैं अपने जीवन में।